ये स्पार्सेक्स गो मॉडल है, इसमें रिंगर का मसला आ रहा है। ये इसका बड़ा रिंगर नहीं है, ये आवाज़ नहीं कर रहा था। तो इधर से ये एक जंपर इधर से उठाना है, ये बारीक इधर से जंपर उठाना है इधर से और इधर लगाना है। इधर लगाना है तो 100% मसला हल हो जाएगा। ठीक है।